ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندہ پروردگار امت احمد نبی دوست دار چاریار تابع اولاد علی مذہب حنفی دار ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی صدیق اکس حسن کمال محمد است فاروق ذل جاہ و جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم معزز سامعین محترم اسٹیج پر جلوگر محسن اسلام غازی ناموس رسالت کے والد گرامی غازی عامر عبد الرحمن شہید چیما کے عرس کے بانی اور اسٹیج پر جلوگر تحریک لبیک پاکستان کے ذمہ داران خصوصاً غازیان اسلام کے جانشین اور خود غازی اسلام غازی ثاقب شکیب جلالی صاحب اور چھوٹے بھائی محمد علی صاحب اور تحریک لبیک پاکستان شمالی پنجاب کے امیر سید عنایت الحق شاہ صاحب اور ناظم اعلیٰ شمالی پنجاب علامہ مولانا غلام عباس فیضی صاحب اور بڑے بڑے رجال سارے موجود ہیں. تعارف تو ہم سب کا دو لفظی سا ہے کہ ہم سب کتے پاک رسول اللہ کے. سارا مختصر تعارف اور سارے صاحب کے لا کے بابا جی ہمیں دو لفظوں میں سمجھا کر گئے ہیں. اب یہاں اس مرد مجاہد کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں جس مرد مجاہد کا ثانی آج ہالینڈ کی زمین منتظر ہے کہ اس کا جانشین یا اس کا ماننے والا پھر آئے اور پھر وہی جرت رندانہ وہی للکار کے ساتھ وہی عشق و محبت کے جذبے کے ساتھ اس گیرٹ وینڈل تک پہنچے اور اس ملعون کا وجود اس رہتی دنیا سے دور کرے. ہم اس کو سلام عقیدت پیش کرنے آئے ہیں جس نے دیار غیر میں جا کر سبق پڑا نہیں بلکہ امت کو سبق پڑھایا ہے. جس نے تعلیم حاصل نہیں کی بلکہ امت کے بچے بچے کو وہ سبق یاد کروایا ہے جس سبق کو دہراتے ہوئے امیر المجاہدین اس دنیا سے گئے ہیں کہ من سب نبیجن من سب نبیجن. ہم اس مرد مجاہد کو آج سلام عقیدت پیش کرنے کے لیے آئے ہیں.
और उस खानदान को सलामी अकीदत पेश करने के लिए आए हैं जिन्होंने बड़ी खुशी के साथ बड़ी मोहब्बत के साथ अपना रक्त जिगर हुजूर के नाम पर कुर्बान किया। और इकबाल कहता है कि आशिकाने उ ज़े खूबा खूब तर। इकबाल कहता है जलिया इतने करोड़ा दुनिया बस्ती इतने अरबा कलमे पढ़ने वाले लेकिन चुने कोई खास ही जाना फिर जड़ा चुन लिया जावे उसनू रायगा नहीं होने देता जाना बल्कि उसके नाम से कयामत तक लोग इकट्ठे होकर जिक्र करते रहते हैं क्यों क्यों जा जड़ा सी जड़ा माँ बाप का इकलौता सी लेकिन उसने ये नहीं देखा कि मेरे घर वाले का की बनेगा मेरे वालिदैन का की बनेगा मेरे पीछे मेरी जनाब नस्ल किस तरह चलेगी। उन्हें कहा जलिया नस्ल चलाने वाले बने मैं वही काम करके जावा जिमें गाजी अलमुद्दीन की नस्ल चल दी नस्ल उमैर बिन अली को लेके गाजी मुमताज तक और गाजी जनाब मुमताज तो लेके ओ जनाब जड़ा साडा बच्चा शहीद होया जैन तक ए नस्ल उन्हां दी चलदी रहनी ए कोई आम ब्लड नहीं ए चुने होया ब्लड है और ए हर एक दे बस दी गल भी नहीं। देखो मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हजरत हसन वास्ते जुम्मे वाले दिन खुसूसी मेंबर भेजदा और हजरत हसन मेंबर उते चढ़ के हुजूर दे दुश्मनों नूं सिर्फ जवाब देंदे ते मेरे आका फरमांदे इन अल्लाह युअय्यिदु हसन बिरूहिल कुदस कमा तुफाखिरु व युफाखिरु रसूलुल्लाह। मेरे आका फरमांदे जदों तक हसन मिंबर ते खड़े होके मेरे दुश्मन जवाब देंदा जिब्रील इसकी पुश्त ते खड़ा रहंदा और जलिया जड़ा खड़ा होके मिंबर ते दुश्मनों नूं जवाब देवे उसकी पुश्त ते जिब्रील होन ते जड़ा खंजर लहरा के दुश्मन आ जावे बाबा जी आज असन साडा मकसद है ये कि असन नारा लवान आया ते नारा अजे तक एक भी मेरी तबीयत दा नहीं लगया बाबा जी तबीयत तो बड़ी लाग रही है साडा ये नारा ही है। देखो नवे नवे नारे कुमा परा ना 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 जिस तो कुफर का कलेजा चिरदा और नारा एक कोई है लबैक बेहोश होए भी उठ के साडे सामने खड़े हो जाते ए ता ओही मंजर है जिस मंजर दे बारे हेडलैम ने तारीफ की किताब लिखिया उन्हें क्या के सलाउद्दीन अयूबी नु शिकस्त देना कोई काम नहीं सी उसकी फौजां दी सफ तीन होंदी सी या चार होंदी सी साडियां 15-15 सफा होंदियां सन 20-20 सफा होंदियां सन जरा लेस नाइट होंदे सन और जनाब बड़ियां फौजां और बड़े जनाब जरा बख्तर बड़े बड़े जवान साडे कोल सलीबी होंदे सन लेकिन एक गल समझ नहीं आंदी उन्हें क्या करीब होंदा सी कि असी सलाउद्दीन अयूबी नु शिकस्त दे दईए लेकिन उसकी सब विचो नारा तकबीर बुलंद होंदा सी उसके शहीद भी उठ के लड़न लग पैंदे सन बाबा जी दोबारा जिंदा करके गए कि साडा दूध पींदा बच्चा होवे उसको अपने वालदा वालदा दी पहचान वालिद दी होवे ना होवे लेकिन उसके सामने लबैक या रसूल अल्लाह दा नारा लगे तो उसके भी दोवे हाथ इस तरह बुलंद हो जाते हैं इस तरह बुलंद हो जाते हैं। और मैं उस वक्त और उस लम्हे तो भी कुर्बान हां जिस लम्हे विच बाबा जी ने नारा लाया और उस लम्हे वालदा दी बारगाह कबूल हो गया और इससे नारे दे नाल असी बैतुल मुकद्दस भी जाना इससे नारे दे नाल
असली ਉਹਨਾਂ ਹਿਟਲਰ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲ ਗਾਜ਼ੀ ਆਮਿਰ ਅਬਦੁਰਰਹਿਮਾਨ ਸੀਮਾ ਦਾ ਬਦਲਾ ਵੀ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਔਰ ਇਸੇ ਨਾਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਕਾਦਰੀ ਦੇ ਕਾਤਲਾਂ ਦੇ ਗਰੇਬਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਪਕੜਨਾ ਹੈ। ਔਰ ਇਸੇ ਨਾਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ 34 ਸ਼ਹਾਦਾ ਦੇ ਕਾਤਲਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਕੜਨਾ। ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਬਿਆਨੀਆਂ ਤੇਰਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ। ਬਾ ਖੁਦਾ ਜਲਸੇ ਅਸੀਂ ਐਂ ਆਵਾਜ਼ ਦੇਈਏ ਤਾਂ ਜਲਸੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਜਲਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਰੋਲਾ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਲਸੇ ਕਰਨ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਇਹ ਨਾ ਕਵੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦਿੱਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕੇਗੀ। ਅਸੀਂ ਉਤਨੇ ਕਮਜ਼ਰਫ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਕਿ ਫੋਰ ਸ਼ੈਡੂਲ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਜਮਾਤਾਂ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਲਾ ਕੇ ਫਿਰ ਆਖੀਏ ਹਮ ਇਨਕੋ ਕ੍ਰੈਸ਼ ਕਰ ਦੇਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤੂੰ ਖੋਲ ਕੇ ਖੇਡ ਲੈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ, ਜੋ ਤੇਰੇ ਮੂੰਹ ਚ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿ ਲੈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਮੈਦਾਨ ਲਾਵਾਂਗੇ ਔਰ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਮਿਨਾਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੀਦਾ। लेकिन बाबा जी फरमाने से बड़े बदनसीब जो करार तक न पहुंचे। आज जलसे हो रहे हैं इनका दे वास्ते जी, हुकूमत बचाण वास्ते जी। क्यों होया जी? मेरी हुकूमत खोली गई। मैं क्या झलिया? तेनू पता ही नहीं, तेरी हुकूमत उससे दिन खोली गई सी जिस दिन तू शहीद नामों से रिसालत दे पहले मुजाहिद होते गोली चलाई सी। तेरी हुकूमत खोण दा दस्तखत उससे वक्त हो चुके सन उस बारगाह विच, और तू अजे तू अजे गली गली रोना और जाके दसना के मैनू हुकूमत तो उतारिया गया। मैं क्या उतारिया नहीं गया, ध्रुव के लाया गया था। मैं सियाने आखते हर एक ना पंगे नहीं दे, आशका ना पंगे नहीं लेते, आशका ना टक्कर नहीं लेती। तू आशका ना टक्कर लेती और कहना मैं आजादी की जंग लड़ांगा, इतने खून बहेगा, शहादत हो गई। और मैं क्या नचन वाली दे पुत्र कभी आजादी नहीं जाएगा। दूसरी रात कहना मैं अमरीका के खिलाफ नहीं हूं, साढ़े ते वे काले पानी जेल जाके खड़े हो गए। उन्होंने क्या कह दो के फजल हक कुछ हो रहे, अलामा फजल हक की हड्डियां भी गल चुकी सन, जहर नालों खतरनाक रोटी देते सन और पानी देते सन। अलामा फजल हक को आखिरी बारी वो फतवा लिया गया जिसके उत्ते लिखा सी कि अंग्रेज के खिलाफ जिहाद फर्ज हो गया। अलामा फजल हक खैराबादी नु किया गया इसके उत्ते जेडे सहन हुए ना तुम कह दो कोई होर फजल हक के, ते खूने फारूकी ने जोश मारिया, हड्डियां भी गल चुकी सन, उठ के बैठ गए। आपने फरमाया एक फजल हक अगर लखा भी हो बारगाह बड़ी गल बात कर लेना मैं बड़ी जनाब अरबी अदब का बड़ा वड्डा आदमी हाँ, मैं जिसनों गल बात सुनावा मेरी गल मान लैंदा, लेकिन तुहाडी बारगाह में दो नंबरी नहीं।
ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਦੋ ਅਮਰੀ ਨਹੀਂ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਾਬ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਕੁਤਾਈ ਹੋ ਗਈ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਕੁਤਾਈ ਹੋ ਗਈ। ਫਰਮਾਇਆ ਉੱਠ ਜਾਓ, ਤੁਹਾਡਾ ਫੈਸਲਾ ਅੱਲਾਹ ਕਰੇਗਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਕਾਬ ਬਿਨ ਮਾਲਿਕ ਆ ਗਏ, ਇਹ ਬੜੀ ਲੰਬਾ ਵਾਕਿਆ। ਫਿਰ ਉਹ ਮਸਜਿਦ ਵੀ ਜਾਂਦੇ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਆਇਆ ਕਿ ਬੀਵੀਆਂ ਨੂੰ ਮੇਕੇ ਭੇਜ ਦਿਓ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਜਵਾਬ, ਬੜਾ ਲੰਬਾ ਵਾਕਿਆ। ਇੱਥੇ ਕੌਣ ਹਨ ਖਤੀਬ ਜੀ? ਤੁਸੀਂ ਖਤੀਬ ਹੋ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਵਾਕਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣਾ। ਮੈਂ ਵਿੱਚੋਂ ਖਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਵਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਖਤ ਦਾ ਰੌਲਾ ਪਿਆ ਹੋਇਆ। ਹਜ਼ਰਤ ਕਾਬ ਬਿਨ ਮਾਲਿਕ ਨੂੰ ਖਤ ਆ ਗਿਆ, ਖਤ ਵਕਤ ਦੇ ਜੁਬਾਇਡਲ ਨੇ ਖਤ ਲਿਖਿਆ। ਖਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਿਆ ਕੀ ਸੀ? ਹਜ਼ਰਤ ਕਾਬ ਬਿਨ ਮਾਲਿਕ ਨੇ ਜੋ ਖਤ ਖੋਲਿਆ ਤੇ ਖਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਿਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਤੇਰੇ ਆਖਾ ਮੌਲਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਹਨ, ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਅੱਜ ਕੱਲ ਅਲੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਆ ਜਾ, ਅੱਧੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਤੈਨੂੰ ਦੇਣਾ, ਆਪਣੇ ਆਖਾ ਮੌਲਾ ਦਾ ਦਾਮਨ ਛੱਡ ਕੇ ਆ ਜਾ ਰੂਮ, ਆ ਜਾ, ਅੱਧੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਤੈਨੂੰ ਦੇਣਾ, ਹਿੱਸੇਦਾਰ ਬਣਾਉਣਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਦਾ, ਆ ਜਾ। ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਕਾਬ ਬਿਨ ਮਾਲਿਕ ਨੇ ਜਦੋਂ ਖਤ ਪੜਿਆ ਨਾ, ਤਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਕਿਸੇ ਤਾਕ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ, ਬਲਕਿ ਐਨ ਖਤ ਪਕੜ ਕੇ ਸਾਹਬਾਂ ਅੰਦਰ ਲਹਿਰਾਇਆ। ਨਹੀਂ ਕਿਆ, ਵੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਕੈਸਰੇ ਰੂਮ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਖਤ ਆ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਜਨਾਬ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਖਰੀਦਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੋ ਰਹੀ, ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਹੋ ਗਈ, ਮੁਦਾਖਲਤ ਹੋ ਗਈ। ਸਾਹਬਾ ਦੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਬਲਕਿ ਉਸ ਖਤ ਨੂੰ ਚੁੱਕਿਆ, ਅਲਮਾਰੀ ਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ, ਉਸ ਖਤ ਨੂੰ ਚੁੱਕਿਆ ਤੇ ਤੰਦੂਰ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟਿਆ। ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਦਾਮਨ ਛੋੜਨ ਦਾ ਕਦੀ ਦੁਬਾਰਾ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਵੀ ਨਾ ਆਵੇ। ਜਾਂਦੇ ਰਹਿਣ, ਇਹ ਖਤ ਯੂਸਫ ਬਿਨ ਤਾਸ਼ਵੀਨ ਨੂੰ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਤਾਰੀਖ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਅਲਫਾਸੂ ਨੇ ਕਿ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਉਤਰ ਆਵਣ ਤਾਂ ਬਚਾ ਸਕਦੇ। ਤੇ ਯੂਸਫ ਬਿਨ ਤਾਸ਼ਵੀਨ ਨੇ ਜਦੋਂ ਖਤ ਪੜਿਆ ਤੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮੁਸ਼ੀਰ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਇਸਨੂੰ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਲੰਬਾ ਚੌੜਾ ਮੁਰਾਸਲਾ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਮੁਜਾਹਿਦ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਗਾਜ਼ੀ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਮੌਤ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਡਰਦੇ, ਬੜਾ ਲੰਬਾ ਚੌੜਾ ਖਤ ਲਿਖਿਆ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਗਰ ਯੂਸਫ ਬਿਨ ਤਾਸ਼ਵੀਨ ਨੂੰ ਫਾਈਨਲ ਵਾਸਤੇ ਦੇਖਾ ਭੇਜਣ ਵਾਸਤੇ ਦਿਖਾਇਆ ਗਿਆ ਤੇ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੋਏ ਜਲਿਆ, ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨੂੰ ਲੰਮੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਤੋਂ ਹਰਫੀ ਜਵਾਬ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਉਸਨੇ ਖਤ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਲਿਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਜਦੋਂ ਮੁਸ਼ੀਰ ਨੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਤੇ ਆਪਨੇ ਉਸਦੀ ਪੁਸ਼ਤ ਤੇ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ। ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾ ਕਿ ਉਹ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਭੇਜੇ ਨਾ ਜਾਂ ਭੇਜੇ, ਮੈਂ ਜਲਦ ਆ ਰਹਾ ਹਾਂ। ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਸਾਡੀ ਮੁਖਾਲਿਫ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਕੱਲ ਅਦਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀ, ਤਹਿਰੀਕ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨੁਕਤਾ ਨਹੀਂ ਮਿਟਾ ਸਕੀ, ਤੂੰ ਕਹਿਣਾ ਖਤਨਾ ਹਕੂਮਤ ਗਿਰ ਗਈ। ਗੱਲ ਮੋਮਿਨਾਨਾ ਫਿਰਾਸਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਨਾ, ਵਿੱਚ ਮੋਮਿਨ ਦਾ ਜਜ਼ਬਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਨਾ। ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਕਹਿ ਗਿਆ, ਕੂਵਤ ਸੁਲਤਾਨ ਨੂੰ ਅਮੀਰ ਅਦਲਾ ਇਲਾ। ਔਰ ਭਾਈ ਸੁਲਤਾਨ ਹੋਵੇ ਔਰ ਅਮੀਰ ਹੋਵੇ ਉਸਦੀ ਕੂਵਤ ਲਾ ਇਲਾ ਇਲਾ ਨਾਲੇ, ਨੱਚਣ ਚੱਪਣ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਔਰ ਤੂੰ ਇਹ ਡਰਾਮਾ ਨਚਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਚਲੋ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ੌਕ ਚੜ ਗਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਸ ਮੁਸਤਾਫੇ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਸਾਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਨਹੀਂ, ਆ ਜਾਣਦੇ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਬੂਟ ਪਾਲਸ਼ੀਓ ਤੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਕਰੋ, ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਨਾਲ ਗਰਜ਼ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਨਾਮੂਸੇ ਰਸਾਲਤ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਲੰਡਨ ਗਿਆ ਸਾ ਆਪਣੇ ਬਿਰਾ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਲਵੀ, ਮੁਲਕ ਬਦਰ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਦਰ ਬਦਰ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਹਕੂਮਤ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ। ਪਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਨੇ ਵੀ ਬਦਬੂਦਾਰ ਹੋਣਾ, ਜੇ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਮੈਂ ਇਹ ਵਕਤ ਦੇ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਕੋਈ ਉੜਦਾ ਬਟੇਰਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਨਾ, ਤੇ ਤੂੰ ਖਾ ਪੀ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਬਣਾਓ, ਸਰੇ ਮਹਿਲ ਬਣਾਓ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮ ਹਨ, ਕੌਮ ਨੂੰ ਲੁੱਟੋ, ਲੇਕਿਨ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਾਮੂਸ ਵੱਲ ਨਾ ਦੇਖ, ਉਧਰ ਪੰਗੇ ਲੈਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਖਬਰਾਂ ਹੈ ਕਿ ਕੌਣ ਬੈਗ ਭਰ ਕੇ ਕਿਹੜੇ ਹੋਟਲਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਪਤਾ। ਔਰ ਇਹ ਨਾ ਕਹੀਏ ਤੂੰ ਅਸੀਂ ਬੇਖਬਰ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਖਬਰ ਹੈ। ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਇਸ ਕੁਰਸੀ ਤੋਂ ਪਕੜ ਕੇ ਥੱਲੇ ਲਾਉਣਾ ਪਵੇ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕਹੇ ਮੁਸਤਾਫੇ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਕਬੂਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਮੁਸਤਾਫੇ ਰਸੂਲ ਦਾ ਸੀਨਾ ਚੀਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਲਬੈਕ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ, ਲਬੈਕ ਲਬੈਕ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ, ਲਬੈਕ ਲਬੈਕ ਲਬੈਕ।
पूरा रमजान का महीना, पूरा रमजान का महीना, और उस तो बाद भी काफी सारे दिन आ जाते, 10 दिन हो गए। असि खुली छुट्टी देती रखी सारा नु, भाई ये ना कहना कि सानू कंपेन नहीं करन देती गई। हुण इंशाल्लाह असि निकल रहे हैं, निकल रहे हैं जिस अंदाज के नाल इकबाल ने कहा सी के निकल कर सहरा से रूमा की सल्तनत को उलट दिया था। ते जाती उम्र की कोई मसला नहीं, लेकिन असि यही कहेंगे कि असि इस मुल्क साडा बड़ी दर्द हो रही कि साढ़े खिलाफ क्यों गल हो रही। मैं कहा जिन्होंने इस्तेमाल किया अज थोड़े गले लगे और वलौला तफुल्ला इन्ना सबाद हूं अल्लाह की है कुदरत बाज नु बाज के जरिए तुम कहते कि इन्होंने अकाउंट फ्रीज कर दो। अज उन अकाउंटा के उत्ते थोड़े गिरबान पकड़े जा रहे हैं। साढ़े उत्ते तुसी गोलियां बरसाइया, शैल बरसाए, पाकिस्तान का कोई ऐसी दफा नहीं जड़ी जुर्म की तुसी साढ़े उत्ते नहीं लाई। साढ़े उन्हें कारकुनान थे जड़े नब्बे ग्यारह सुल्ला के नारे लाते सन, उन्होंने उत्ते तुसी 788 परचे कटे, कतल के परचे कटे, इदामे कतल के परचे कटे, डकैती दे चोरी दे जो तुसी बदयानती कर सकते सो कीती, लेकिन किसे एक ने भी नहीं किया कि ओए अमेरिका इधर आई साड़ी मदद करी, ओए इंडिया इधर आई साड़ी मदद करी। तुसी कहंदे रहे इनको भारत से मदद आ रही है। मैंने कहा हम जब भी मैदान में खड़े होंगे हमें सिर्फ एक जानिब से मदद आती है, वो तैबा की जानिब है, उसके अलावा हमारा कोई जानिब नहीं। अब तो तुम्हें तहकीक करनी होगी कि यहूदियों से मदद किनको आ रही है, मिर्जाइयों से मदद किन को आ रही है, ईसाइयों से मदद किन को आ रही है, बुद्ध मतों से मदद किन को आ रही है, इस्लाम दुश्मनों से मदद किन को आ रही है, वतन दुश्मनों से मदद किन को आ रही है, रियासत दुश्मनों से मदद किन को आ रही है, फौज दुश्मनों से मदद किन को आ रही है। अब ये तहकीकात तुम करो। हम तुम्हें कहते थे कि हम वो हैं कि मर जाएंगे, जालिम की हिमायत न करेंगे। हमने ये कसम खाई थी, हमने किसी जालिम के हाथ में हाथ नहीं दिया, किसी जालिम की बात के अंदर हमने अपनी बात नहीं की, किसी जालिम के साथ आंख नहीं मिलाई। लेकिन अब इक्तदार जाने की देर हुई, मुल्क खिलाफ बातें भी करने लगे। जिन्हें तुमने हाथों से तराशा था, एक एक को वो रखा हुआ था, वो डब्बू, वो झेलम वाला डब्बू रखा हुआ था कि ये मजहबी जमातों का नजर अच्छे से टैकल करता है। मैंने कहा आप वो एस्टेब्लिशमेंट को भी बड़े अच्छे तरीके से टैकल कर रहा है। हाँ, तिल का लज्जा मुर्दा विलोहा बैन अन्नास। बाबा जी क्या कर गए हैं कि डरो खुदा से, होश करो, कुछ मकरो रिया से काम न लो। रही बात तो हम वो है जिन्होंने किसी को नहीं पुकारा, ना किसी का नाम लिया, हमने हर तीर, हर जुल्म, हर सितम अपने सीने पर बर्दाश्त किया। तहरीक लब्बैक के ऊपर से लेके नीचे आखिरी का कौन तक, किसी ने जाकर बयान नहीं दिया, किसी ने जाकर वतन को गाली नहीं दी, किसी ने जाकर वतन की हसासियत को गाली नहीं दी। लेकिन आज मीर जाफर और मीर सादत का लकब देने वालों से पूछो तो सही, हुआ क्या है? इक्तदार तो आने जाने वाली चीजें हैं, अभी तो जेल मुयस्सर नहीं हुई, अभी तो पर्चे नहीं कटे, अभी तो जनाब फोर्स शेड्यूल नहीं लगे, अभी तो कल आदम नहीं हुए, अभी तो घरों में फोर्सेज नहीं घुसी, अभी तो बहुत सारे मार्के बाकी हैं। अभी से इतना भी हौसले हो गए हो? सबर करो, हौसले से काम लो। तुम्हें पता ही नहीं तुम्हारा पाला किन से पड़ा है। हमारे बड़ों ने तो फांसी घाट आबाद किए। हमारा शेर तो वो शेर है जिसके हाथ भी बंधे हुए थे और उसके सामने किसी मनून ने दोबारा गुस्ताखी की कोशिश की तो उसने कहा मैं कर तो कुछ नहीं सकता, उछल कर तेरे मुंह पर थूक तो सकता हूं। हमारा गजब, हमारी नफरत
सिर्फ और सिर्फ नूर के दुश्मनों के लिए है, इस्लाम के दुश्मनों के लिए है, वतन के दुश्मनों के लिए है, रियासत के दुश्मनों के लिए है, रियासत के वफादारों के लिए नहीं। लेकिन अब रियासत के जिम्मेदारों को पहले अपनी रियासत की वफादारी जाहिर करनी पड़ेगी कि वो रियासत के वफादार हैं कैसे, क्या वो रियासत के वफादार इन पार्टियों को पालकर हैं, क्या वो रियासत के वफादार इन नाअहलों को हुकूमतें देकर हैं, क्या वो रियासत के वफादार इनको पाल पोस कर और जनाब गुलामान रसूल पर जुल्म करवा कर वो रियासत के वफादार है। अब तो तुम्हारी वफादारी मशकूक है, हम तो पहले भी वफादार थे, ना हमारी वफा का तरीका अभी बदला, ना शियार अभी बदला, ना हमारी वफा बदली। अब तो जो मीर जाफर कह रहा है वो भी मुल्क के सबसे बड़े ओहदे का पर विराजमान रहा है, और जिसको कहा जा रहा है वो भी मुल्क का बड़ा एहसास होता है। अब तो फैसला आशिकों ने करना है कि मीर जाफर है कौन। अब तो फैसला आ गया हमारे हाथ में कि मीर जाफर और मीर सादिक है कौन और सिराजुद्दौला कौन है, ये भी फैसला हमने करना है। कहते हैं जी सियासी बात नहीं आती, मैंने कहा हमें सारी बातें आती हैं, लेकिन हमने मैदान तुम्हारे लिए छोड़ा हुआ था कि तुम फिर टूर लो, तुम देख लो कि कितने पानी में हो, और हम ये देखना चाहते थे कि क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा। पंजाबी जबान के अंदर भाई तब्दीली की धारा जड़ी कौम नहीं बैठी ना, जिसन कोई सवाद रह गया तो दोबारा सही, ये कोई सवाद रहता तो दोबारा सही। तो आनू नहीं पता इसने मुल्क के नाल की कीता। एक कहता जी अमरीका तो साजिश होई, मैं कहा साजिश बात चोई तेरे होंदिया कश्मीर में क्या दस किवें में क्या, तेरे होंदिया आसिया मलूना बार गई दस किने भेजी, तेरे होंदिया आशिकां ने रसूल ते गोली चली दस किने चलाई, तेरे होंदिया सादात ते घरां दी चार चादर और चार दीवारी दा तकद्दस पामाल होया दस किने कीता, तेरे होंदिया उलमा जेलां घसीटे गए दस किने घसीटे ने। देख ना घसीटने की कोई टेंशन है, कोई परेशानी नहीं, ना कड़ियां पा के कोई परेशानी हुई, बल्कि असी तो कहते रहे कि लबे बाम भी पुकारा सरेदार भी सदा दी, लबे बाम भी पुकारा सरेदार भी सदा दी, मैं कहां कहां पहुंचा तेरी दीप की लगन में। और कहते सन कि जनाब मौलवियों का की कम है हुकूमत करना, मैं क्या इंपोर्टेड हुकूमत रौला पा रहे, इंपोर्टेड हुकूमत इमरान खान के नाल सारे इंपोर्टेड, वो खुद भी इंपोर्टेड, अगों की औलाद भी इंपोर्टेड, उनके घर वाले भी इंपोर्टेड, ठीक है जी, ए सारे भी इंपोर्टेड, यानी कि वजारत-ए-उज़्मा पाकिस्तान के अंदर हो रही और मुल्क पाकिस्तान ने इसके अंदर सीटा से बैठे ने, लेकिन एक नाहल को जाकर मशवरा किया जा रहा कि इलेक्शन कराइए कि ना कराइए। इस मुल्क की इस तो बड़ी की मतलब बुरे दिन नसीबे बदनसीबी देख सकते हैं कि एक नायल शख्स गद्दार खत्मे नबूवत, कातले शहीद नामू से रिसालत और जनाब खत्मे नबूवत के अंदर तरमीम की थी और जो कुछ बन पाया होते तरमीम की थी, मुल्क का गद्दार, वतन का गद्दार, मोदी का यार, जनरल का यार, उसको जाके पूछा जा रहा है मुल्क के अंदर इलेक्शन कराइए कि ना कराइए। फिर तुम कहते हो साड़ी वफादारी मशकूक ना करो, सानू सियासत के अंदर ना घसीटो, ये पूछा तो जाएगा ना कि जिन्होंने तुम सीट पर बिठाया वो किस तरह चले गए उस शख्स को पूछन कि ओ माई बाप है पाकिस्तान का, ओ मामा लगता पाकिस्तान का, उन्हें कश्मीर आजाद कराया, उन्हें कारगिल की जंग लड़ी, उन्हें नामू से रिसालत 295 सीधे पैरों दिता, उन्हें की किया, उन्हें कुछ भी नहीं किया, उसने इस मुल्क लुट के खाता, और उस शख्स को मशवरा किया जा रहा कि इलेक्शन कराइए ना कराइए, और वो तो बैठ के हुकूमत चलाएगा, वैसे डुब मरण का मकाम है सारे वास्ते। और पाकिस्तानियों ने सोचना चाहिए कि अजे थोड़े दिल चो इस बछड़े की मोहब्बत निकली नहीं, कड़ा दिन आएगा 70 साल हो गए, एक उठता कहता जी रोटी कपड़ा मकान, दूसरा उठता कहता जी मैं जनाब तरक्की लियावांगा, तीसरा उठता कहता जी मैं तब्दीली लियावांगा, सारे नौजवान ही बैठे कि किस चीज का तुम इंतजार है, कोई आसमान तो चीज उतरेगी, थोड़ा वतन संवारेगी,
थोड़ी इज्जत का ख्याल रखेगी, थोड़े आका मौला दे हुरमत दे उत्ते पैरा देगी, कौन केड़ी हुकूमत आएगी? ओ एको ये कहंदे ने अमेरिका नु जवाब, मैं गारंटी नाल कहना इस मुल्क दे शख्स की जरूरत नहीं कि अमरीका की अखाओं जाख पा के गल कर सके, और रशिया की अखा में जाख पा के गल कर सके, और चाइना की अखा में जाख पा के गल कर सके, क्योंकि तुसी सारे सूद खोर हो, तुसी पूरे मुल्क की मईशत सूद उते चला रहे हो। ते जिसने रब रसूल्ला जंग लाई हो वह सोच सकता कि वह कभी फतह पा सकता, वह सोच सकता उसकी मईशत ठीक हो सकती, वह सोच सकता इस मुल्क के अंदर अमन कायम हो सकता, जिसकी रब रसूल्ला जंग हो और किवे कह सकता कि इस मुल्क के अंदर ठीक हो सकता। इस मुल्क के अंदर अगर आज भी माशी तो उसे फार्मूले ना हो सकते हैं जड़ा अमीरुल मुजाहिदीन देकर गया। क्यों भाई? क्यों भाई? जड़ा थोड़ा कर्जा बनता और चुको ते सूद साढ़े को कोई नहीं, ये तुसी सूद का एक रुपया भी खांदे हो। वफाकी शरी अदालत ने फैसला दिता कि पांच साल के अंदर सूद खत्म करो। ओ अल्लाह दे बंदे हो, जे मुल्की साजिश हो जाए रात को अदालत लग सकती है, ते सूद एक 10 दिन के अंदर, 5 दिन के अंदर, बल्कि 5 मिनट के अंदर क्यों नहीं खत्म हो सकता, एक लम्हे के अंदर क्यों नहीं खत्म हो सकता? इस वास्ते कि तुम्हारी नीयत कोई नहीं, तुम सारे सूद के उत्ते पले हुए हो, और जिसकी रगा में हराम दौड़ दवे वह तो कभी बातें लगे खलो ही नहीं सकता। ये तक पक्की लिखी पड़ी गल है कि जिसकी रगा में हराम दौड़ता हो सूद की शक्ल होवे, और रिश्वत की शक्ल होवे, और बद्या हो जनाब बदउनमानी की शक्ल होवे, किसे शक्ल विच जिसकी रगा में हराम दौड़दा, जड़ा हराम खांदा, हराम सोंदा, हराम लेटदा, हराम सफर करता, हराम बैठता, हराम उठता, वो कभी बातिल का मुकाबला नहीं कर सकता। बातिल का मुकाबला वही कर सकता मोहम्मद अरबी का फकीर, जिसनों ना खान की परवाह है, ना पहनने की परवाह है, ना जनाब किसे जालिम की परवाह है, बल्कि वो हर मकाम से खड़े हो गया था कि सितमगर इधर आ, बोले ना समाए भाई, इस तरह नहीं नारा लाना ठीक है, गर्मी लग गई पहले तैयार सन फरमाते सन जिन गर्मी लगती हो गाजी साहब दोस्त से ना आया करे, हाँ भावे गर्मी ये नगमा फसले गुरु लाला का नहीं पाबा बहारों के खजान ला इलाहा इल्लल्लाह ते मन सबा नबी जन मन सबा नबी जन इससे बयानिए दी पासदारी वास्ते हजरत गाजी आमिर अब्दुल रहमान शीमा साहब जर्मनी क्या सर इससे बयानिए दी पासदारी वास्ते अमीरुल मुजाहिदीन अपनी वीर शहर ते पूरे पाकिस्तान दी गली गली कूचा कूचा लपै या रसूल अल्लाह दे स्प्रे नाल स्प्रे कीता। इससे बयानिए वास्ते तां मत जिंदा ए बयानिए ते चेक कर पूरा कुफर चेक कर दा कि हजे है दम खम के नहीं, हजे है के नहीं है, भाई तुसी इत्थे चेक कर दियो साडे जवान इस्लाम दे नौजवान नश ए दम खम है कि ओ तुहाडे घर आ के तुहानू जवाब देने इहनां नूं तकलीफ है ही है कि ओ जतिया ना कर सकदा ते जंदा दानिश अफरान ए जर्मनी जाके ए जर्मनी जाके साडी तरक्की क्यों नहीं देखदे, ए जर्मनी जाके साडी फाशी क्यों नहीं देखदे, ए जर्मनी जाके अपने हबीब की जनाब सब कुछ खत्म कर दो, ये उम्मत फिर भी खड़ी हो सकती, उम्मत किस नाम से खड़ी हो सकती है? साडे आका मौला दा नाम। कितना गया गुजरा मुसलमान होवे, कितना बदअमल होवे, लेकिन वो अपने हबीब की इज्जत दे उते कोई सौदा नहीं कर सकता, ना अपने आका और मौला की इज्जत दे उते कोई एक हर्फ बर्दाश्त कर सकता, और यही मुसलमान होने की निशानी, यही असल मुसलमान होने की निशानी, वरना ए शहर भी
बहुत अजीम आदमी दे और अजीम साढ़े बटे बहुत बटे सन सानू हम चपना टकर ना जिन्हों गल करनी आती ना जिन्हों बात करनी आती और देखो कुफर भी सारा शक्ल देख के कहना होना भाई ये पाकिस्तान के नुमाइंदे जिस पाकिस्तान को 47 के मुसलमानों ने लखा कुर्बानियां दे के इस्लाम के नाम वास्ते लिया इन्हों शक्ल देख के कहना होना भी ये इस्लामी रियासत के नुमाइंदे ये उस इस्लामी निजाम की गल करने वाले लोगों के औलादा ये औलादा नहीं हैं ये एजेंट हैं वह भावें इमरान खान की शक्ल चौन वह भावें जरदारी की शक्ल चौन वह भावें डिक्टेटर की शक्ल चौन वह भावें मुशर्रफ की शक्ल चौन वह भावें जनाब नवाज शरीफ की शक्ल चौन वह हमजा की शक्ल चौन वह जनाब शहबाज शरीफ की शक्ल चौन वह किसी की शक्ल चौन ये सारे इंपोर्टेंट हैं ये सारे इंपोर्टेंट हैं इस मुल्क को इस हकीकी वायरस मिले क्यों नहीं इस वास्ते के बाबा जी फरमाते सर निकी चादर ताण के सो गए मालिक चोर पछाण के सो गए यानी सब नु पता कि इसने मुल्क दे नाल की अशर किया फिर कि नहीं जी इमरान खान आजादी का बयानिया ला रहा मैं किस को आजादी सही किस को आजादी अमरीका को आजादी अमरीका नु कश्मीर तक लिख के दिया कागज गल किसी ने की चू किसी ने की मैं पहले किया सी कि एक जट जिम्मेदार होंदा वह बन्ना नहीं कपड़ देता एक जट होवे सादा इतने देहाती बैठा उसको पुछो तेरा मुकाबले खड़ा होवे तेरा जनाब नाल बन्ने नाल बन्ना होवे तेरी रिश्तेदारी भी होवे और तेरे बन्ने सिर्फ लीक मारे हार दी सिर्फ लीक मारे तू उन्हें वड़न देना ते पूरा कश्मीर दे के बैठे हुए इसका मतलब एक जट जितनी भी गैरत मौजूद नहीं है ना और कहते हो की कहते हो इसे इतने की कहते हो वट साड़ी जबान चौड़ आते हैं भाई एक वट नहीं इधर कर देंगे असि जट कर देना वट एक इधर कर देना नहीं कर देना इन्हें पूरा कश्मीर दिता फिर नाल हमशीर भी दी आफिया सिद्दीकी फिर उस तो बाद गल कर दें कि जनाब असी आजादी और आजादी थोड़े वास्ते की गल नहीं आजादी हो आजादी की गल भी वही कर सकते हैं और आजाद भी हो जाए जिन्होंने 1800 जिन्हों के बड़े ने 1857 में अंग्रेजों के खिलाफ खड़े होकर अपने जिस्मों के उत्ते गर्म मिस्त्रियां मनवा के और उन्होंने एक मिर्चा और लून भरवा के फिर भी सामने खड़े होकर क्या कि कोई गुल बाकी रहेगा न चमन रह जाएगा पर रसूलुल्लाह का दीन हसन रह जाएगा वो आजादी की जंग लड़ सकते हैं जिन्होंने वो आजादी की जंग नहीं लड़ सकते जिन्हों के बड़े ने अंग्रेज के घोड़े खरखरे किए आजादी की जंग नहीं लड़ सकते इन्हें सारे देशों ने नसल उठा के देखो मैं गल नहीं करता पाकिस्तान का सबका वजीर खारजा यह जरा हने हने उतरिया इससे बड़े ने 1857 के सारे मुजाहिदीन ने आजादी की लिस्ट फराम की अंग्रेज को तारीख गवावे सारे गुलाम इतने गुलामन ये सारे गद्दार इतने गद्दार इस मुल्क को दुरुस्त हथा च कभी जान ही नहीं दिता गया एक गल तो फिर जो असं मुआवजा ना बैठा ना उदो कर इस मुल्क दो लख करे कौन है इधर तुम और उधर हम का नारा लगाने वाले कौन है ये तो उनसे पूछा जाएगा ना जिसकी कब्र पर 3 बार आपने सिंध की हुकूमत उसको जनाब प्लेट में रखकर पेश कर दिया है और सिंध के बच्चे दूध के कतरे के लिए थर के बच्चे मर जाते हैं हम उनको मुहाफिज कैसे मान लें जो जनाब एक अंजार को लाकर वजारत उज़्मा का उम्मीदवार बना दे इस मुल्क में हम उसको कैसे मान ले आइन के मुहाफिज और इस वतन के मुहाफिज इस वतन का मुहाफिज भी वो है जो लब्बैक या रसूलल्लाह का नारा लगाता है और इसके आइन का मुहाफिज भी वो है जो लब्बैक या रसूलल्लाह का नारा लगाता है मैं आपको सच्ची बात करने लगा हूं एक ही जुस्त में ये आइन लपेटने लगे थे अगर आपके कायदीन बर्बाद फैसला ना लेते इनसे क्या वाइद है जो मुसलमानों पे गोलियां चलाए रोजे की हालत में आप उनसे ये तवक्को रखते हैं कि वो आइन की हिफाजत करेंगे उनको तो पता है आइन ने कादियानियों को अकलियत करार दिया हुआ है आइन की वजह से कादियानी इस मुल्क में काफिर है वरना ये बात ना करने दे इनको पता है 295 सी आइन का हिस्सा है इनको आइन खटकता है हमारे बाबा जी पहले कह के गए हैं आइन की तरफ कोई मैली आंख उस वक्त करेगा जब हमारी गर्दनों से गुजर के जाएगा अल्लाह ताला इसके बाद इंशाल्लाह जुमा की बकायदा नमाज होगी आप सब ने जुमा की नमाज पढ़नी है और एक आखिरी बात आज के बाद तहरीक लब्बैक का कारकुन हो या जिम्मेदार हो या वर्कर हो या सपोर्टर हो
उसकी मेरी तरफ से एक ड्यूटी है कि आज के बाद आपने हर रोज नए 10 लोगों को दावत देनी है। उसके लिए घर का दरवाजा खटखटाना पड़े, घर में जाना है, गलियों में जाना पड़े, गलियों में जाना है, बाजारों में जाना पड़े, बाजारों में जाना है। ये नहीं सोचना कि फलां क्या कहेगा, ये नहीं सोचना फलां क्या कहेगा। वो अपने झूठे प्यालिए के लिए मुल्क में फिरे, गली गली फिरे। क्या आप हुजूर का नारा लेकर, हुजूर का नाम लेकर गली गली नहीं जा सकते? हाथ खड़ा करो सारे, इंशाल्लाह हुजूर के दीन का पैगाम गली गली लेकर जाएंगे और हर रोज नए 10 बंदों को दावत देंगे। क्या हुजूर के दीन की तरफ, उस दीन की तरफ जो बड़ी इज्जतों वाला है, उस दीन की तरफ जो साथ लगाए तो उमर खताब बना देता है, और जो जनाब बिलाल को लगाए तो बिलाल हबशी बनाकर काबे की छत पर चढ़ा देता है। वाकर दामन अल्हम्दुलिल्लाह। तमाम कायदीन की दरिया अमीर मोहतरम नमाज जुमा इंशाल्लाह फरमाएंगे, खासर खुतबा इरशाद फरमाएंगे, नमाज की जमात भी इंशाल्लाह खुद ही अमीर मोहतरम फरमाएंगे। आप हजरात मेहरबानी फरमाए, सफ़े सीधी फरमाए। ठीक है, बस अब अजान होने लगी है, उसके बाद बाकी सारे मामला जुमात मुबारक के हैं वो इंशाल्लाह अदा किए जाएंगे। और गाजी अहमद जीमा शेख रहमतुल्लाह ने उनके ऊपर से बाकी